अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है शैतानी बस्ती। ये कहानी एक नौजवान लड़की सारा की है, जो अपने थके हुए दिमाग को सुकून देने के लिए एक पुरसकून गांव जाने का फैसला करती है। एक दिन जब वो अपने सफ़र पर निकलती है तो वो एक अजीबोगरीब तकरीबन शैतानी बस्ती तक पहुंच जाती है, जो जंगल के अंदर छिपा होता है। सड़क इतनी धुंधली और पुरानी होती है कि इसके लिए इस बस्ती तक पहुंचना और भी ज़्यादा पुरअसरार लग रहा होता है। सारा, जो अपनी दुनिया से थक चुकी थी, उसने फैसला किया कि वो इस गांव को और दरियाफ्त करेगी। जब सारा गांव में कदम रखती है तो इस गांव का माहौल बहुत अजीब और पुरअसरार लगता है। पुराने टूटे फूटे घर, खामोश सड़कें और गहरी खामोशी इसे घेरे हुए होती है। गांव में कोई दिखाई नहीं देता, लेकिन इसकी आंखों के सामने एक अजीब सी कशिश थी, जैसे कुछ इसे यहाँ रुकने के लिए बुला रहा हो। जैसे ही वो गांव में चलना शुरू करती है, इसको एक अजीब सी हकीकत का सामना होता है। वो पुराने धुंधले हुए फोटो देखती है, जिनमें वो खानदान नजर आते हैं जो कभी यहाँ रहते थे। लेकिन कुछ ऐसा था जो गलत था, क्योंकि इन तस्वीर में लोगों के चेहरे बेजान और पुरअसरार नजर आ रहे थे। सारा आगे बढ़ती है और एक दरख्त के नीचे कुछ पुरअसरार अलामतें देखती है, जो दरख्त पर लगी होती हैं। सड़कों और घरों पर भी ऐसी ही अलामतें दिखाई देती हैं और सारा की नज़रें खौफ से फैलना शुरू हो जाती हैं। जब रात होने लगती है तो अचानक सारा को हवा में सरगोशियां सुनाई देने लगती हैं। वो आवाज़ें इसका नाम पुकार रही होती हैं। वो खौफज़दा होकर अपनी गाड़ी की तरफ दौड़ती है ताकि वहां से निकल सके, मगर गाड़ी का इंजन बंद हो चुका होता है। वो फंस चुकी होती है। इसी दौरान एक पुरअसरार और बूढ़ी औरत नमूदार होती है और सारा को बताती है कि ये गांव एक लानत का शिकार है। वो औरत सारा को बताती है कि इस गांव के लोग सालों पहले एक शैतानी रूह से बचने के लिए एक मुआहदा कर चुके हैं। इस मुआहदे के तहत हर साल एक जान की कुर्बानी देनी पड़ती है ताकि इस शैतान का गुस्सा ठंडा हो सके। सारा इस औरत की बातों को सुनकर हक्का बक्का रह जाती है और इसी लम्हे वो गांव के दूसरे लोगों को देखती है। ये लोग गमगीन चेहरों और खाली आंखों के साथ इसके इर्द गिर्द खड़े होते हैं। वो लोग जो दरअसल इस गांव के मरे हुए बाशिंदे होते हैं, अब एक शैतानी रूह के कब्जे में आ चुके हैं और हर साल की कुर्बानी के मुंतजिर रहते हैं। सारा को ये एहसास होता है कि वो अगली कुर्बानी है और इस गांव में फंस चुकी है। इसके जिस्म में दहशत की लहर दौड़ जाती है, मगर वो इस शैतानी रूह और मुर्दा अफराद से बचने के लिए लड़ने की कोशिश करती है और इसकी ज़िंदगी और मौत की जंग शुरू हो जाती है। लेकिन जैसे ही वो खौफ की शिद्दत का सामना करती है, इसके दिल में एक ख्याल आता है, अगर इन सब की रूह को सुकून मिल जाए तो शायद मैं बच सकूं। सारा ने अपने खौफ को शिकस्त दी और अपने अंदर की ताकत को जागने दिया। इसने अपनी आंखें बंद की और दिल से एक दुआ शुरू की और अल्लाह से इन बेचैन रूह के सुकून की दुआ की। दुआ के साथ ही एक अजीब सी सुकून की लहर पूरे गांव में फैल गई। हवा में खुनकी कम हो गई और गांव की खामोशी ने एक नया रूप इख्तियार किया और वो पुरअसरार बूढ़ी औरत जो सारा के सामने थी, आहिस्ता आहिस्ता गायब हो गई और बाकी मुर्दा रूहें भी नरमी के साथ गायब हो गईं। गांव की फिजा में जैसे नया नूर और सुकून आ गया था। सारा ने अपनी आंखें खोली और देखा कि गांव का माहौल अब बिल्कुल बदल चुका था। वो पुराने टूटे फूटे घर अब नई जिंदगी की मानिद नजर आने लगे और गांव में खुशबू और रोशनी फैल गई थी। सारा को एहसास हुआ कि इसने इन रूहों को सुकून देकर गांव की लानत को ख़त्म कर दिया था। जब सारा ने अपनी गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाया तो इसका इंजन खुद ब खुद स्टार्ट हो गया। वो आराम से गाड़ी में बैठी और गांव से निकल आई। रास्ते में इसने गांव की तरफ एक आखिरी नज़र डाली और दिल में शुक्र अदा किया कि इसने वहाँ के लोगों और रूहों के लिए सुकून पैदा किया है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।